नमस्कार दोस्तों। मैंने आज एक वीडियो लाया हूँ। ये सोनी का टेप है, कार टेप है। इसमें क्या प्रॉब्लम है कि साउंड आता है, सब कुछ आता है, लेकिन क्या है, ये ठीक से नहीं चलता है। मतलब साउंड आवाज़ बहुत ख़राब है और फुल साउंड भी नहीं दे सकते। तो इसका क्या प्रॉब्लम है देख लेते हैं पहले। ठीक है। और इसका जो मॉडल नंबर है DSX A100U, इसका मॉडल नंबर है। और दोस्तों यहाँ पे जो कनेक्शन है मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये जो कनेक्शन है इसका कनेक्टर गुम हो गया है। तो कनेक्टर गुम हो जाने के बाद ये तो कनेक्टर मिलता है, लेकिन मैंने नहीं चुना है, तो मैंने इसमें कनेक्टर बना दिया है, देख सकते हैं आप। और ये दोनों है 12 वोल्ट का, +12 वोल्ट, और ये ब्लैक वाला है -12 वोल्ट। ठीक है। और बाकी ये सारे वायर ये स्पीकर के लिए है। तो देख लेते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। मैंने फ़िलहाल इसको खोल के रखा है, स्क्रू वगैरह, ताकि टाइम वेस्ट ना हो। और दोस्तों मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना, और हो सके तो शेयर करना अगर अच्छा लगा तो। बहुत दिन बाद ये वीडियो लाया हूँ मैं। ठीक है। तो मैं पहले इसको क्या करता हूँ, चेक करके दिखाता हूँ आपको कि ठीक से काम करता है कि नहीं करता है। ठीक है। ये देखिए, ये मैंने बैटरी से लेके रखा है +12 वोल्ट और -12 वोल्ट। ठीक है। आप देख रहे हैं, देख लीजिए, इसका वॉल्यूम देख लीजिए 50 है, लेकिन ये साउंड सुनिए आप। साउंड सुनिए, साउंड नहीं है, ये साउंड नहीं दे रहा है। और फिर यहाँ पे ये देखिए, ये बहुत ही हीट हो रहा है। ठीक है। तो इस ऐसा वाला प्रॉब्लम होता है तो पहले क्या करना है आपको, ये आईसी चेक करना है। ठीक है। ये आईसी शॉर्ट होने के कारण से होता है। कभी कभी तो आईसी शॉर्ट होने पर ये डिस्प्ले भी नहीं आता है। तो पहले मैं आईसी को चेंज करके देख लेता हूँ। ठीक है। दोस्तों आप देख सकते हैं, मैंने आईसी निकाल लिया है। ये वाला आईसी मैंने निकाल लिया है, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा, इसलिए मैंने पहले से ही इसको खोल लिया है। ठीक है। तो इसका नंबर तो इधर से नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन मैं बोल रहा हूँ, ये लिखा हुआ है ऊपर में प्योर 501H, और नीचे GKLKSC-V1, और नीचे CHNGK 602 603। तो ये वाला जो आईसी है, ये तो मार्केट में आपको नहीं मिलता है।
ठीक है। आप कोई भी ढूंढो ये नहीं मिलेगा। और भी ऐसे बोर्ड में ये जो आप बोर्ड देख लीजिए ठीक तरीके से, ठीक है। ये वाला बोर्ड में आपको सोनी का, तो इसमें क्या होता है जेसीबी का भी लगा हुआ आता है। जेसीबी का जो ये पियानो है, तो जेसीबी का भी ब्रांड है। जेसीबी का ब्रांड में भी ऐसा आईसी देता है, लेकिन ये आईसी नहीं मिलता है। तो उसको हम टीडीए के आईसी में कन्वर्ट करके ये बनाता है, नहीं तो ये डेड हो जाएगा। ठीक है, मतलब लाइन आएगा, सब कुछ आएगा, लेकिन कोई काम नहीं करेगा। दिखाएगा कि ये जो मेमोरी है, मेमोरी का फॉल्ट है, ये दिखाएगा मेमोरी काम नहीं कर रहा है, दिखाएगा। ठीक है, तो इसके लिए ये जो टीडीए का आप आईसी लगा के इसको चला सकते हो। तो सब कुछ सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ सही है। देख लीजिए TDS 7388, TDS 7388 आईसी है। और मैंने ये लेग आपको दिखा रहा हूँ। इसको क्या करना है कि ये जो पहले वाला जो लेग है, देख लीजिए नंबर 1 लेग, और सबसे लास्ट वाला लेग आप देख सकते हो, ये है नंबर 1 लेग। ठीक है, और ये है लास्ट वाला लेग, ये वाला। तो ये दोनों साइड का ये लेग और ये लेग, ये दोनों लेग नहीं लगाना है। ठीक है, इस साइड का एक लेग और इस साइड का एक लेग, मतलब फास्ट वाला नंबर 1 और नंबर 25। तो इसमें 26 आता है, लेकिन 25 काउंट करते हैं। ठीक है, तो ये 26 नंबर पिन आपको नहीं लगाना है, इसी बोर्ड में आपको नहीं लगाना है। आईसी आप ऐसे बिठाओगे, ठीक है, आईसी आप ऐसे बिठाओगे, सब कुछ सही है, लेकिन ये फास्ट वाला लेग शोल्डरिंग नहीं करना है, और ये लास्ट वाला लेग शोल्डरिंग नहीं करना है, और आपका सेट ओपन हो जाएगा। ठीक है, सब कुछ ठीक ठाक चलेगा, और साउंड क्वालिटी भी मस्त है, सब कुछ सही है। तो मैं आईसी को सोल्डरिंग कर देता हूँ, फिटिंग कर देता हूँ। फिटिंग करने के बाद आपको दिखाता हूँ कि हुआ है कि नहीं। लेकिन आपके पास ऐसा ऐसा आप देख लीजिए ठीक तरीके से, ऐसा वाला सर्किट आता है, तो आपको ये वाला आईसी ही लगाना है। दूसरा, आपको ये वाला आईसी ओरिजिनल जो आईसी है, ये आपको मार्केट में नहीं मिलेगा, और आपका सेट भी बनेगा नहीं। ठीक है, तो इसके लिए ये आईसी लगाना ज़रूरी होता है सेट को बनाने के लिए। और ये वाला और ये वाला, ये दोनों आईसी का ये जो दो लेग है, ये आपको काट कर रखना है या ओपन करके रख देना है। ठीक है, देख लीजिए दोस्तों, मैंने आईसी लगा दिया है, अच्छे से सोल्डरिंग कर दिया है इसमें। ठीक है, और इसका जो लेग देख सकते हैं आप, यह बीच में जो एक लेग है, ये मैंने नहीं लगाया। और ये वाला जो लेग है, ये वाला जो लेग है, ये मैंने नहीं लगाया। ठीक है, मैं ठीक से दिखाता हूँ। ये फास्ट वाला लेग मैंने नहीं लगाया, ये, और ये वाला लेग मैंने नहीं लगाया। ठीक है, ये ये दोनों मैंने फास्ट और लास्ट वाला लेग नहीं लगाया, क्योंकि फास्ट और लास्ट वाला लेग अगर आप लगाते हो तो ये काम नहीं करेगा। ठीक है, ये मेमोरी आईसी काम नहीं करता है, तो मेमोरी का डिफ़ॉल्ट दिखाता है। तो आपको सुनाता हूँ। ठीक है, तो मैंने बैटरी का पॉइंट लगा दिया है। अभी इस पे क्या करेंगे, डिस्प्ले जोड़ेंगे। ठीक है, डिस्प्ले जोड़ के आपको थोड़ा समय के लिए मैं सुनाता हूँ, क्योंकि ये आईसी ओवर हीट हो जाएगा, आईसी ख़राब हो सकता है। ठीक है, ये देख लीजिए आप, पावर भी आ रहा है, सब कुछ आ रहा है, सब कुछ सही है। ठीक है, अभी आप सुन सकते हैं इसमें साउंड। ये स्पीकर के लिए है। ठीक है, तो इधर हीट सिंक भी लगाना है, हीट सिंक के या में पेस्ट लगाना है आपको, ये मत भूलिएगा। ठीक है, ये सब कुछ लगा के आपको ठीक से अच्छे तरीके से लगाना पड़ता है पेस्ट, क्योंकि हम जब भी काम करते हैं तो ये पेस्ट चला जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको अच्छे तरीके से पेस्ट लगा देना है। ये पेस्ट क्या करता है, ये आईसी का अच्छे से ठंडा रखता है, और फिर ये हीट सिंक के साथ
चिपका हुआ रहता है। तो इसके लिए ये पेस्ट लगाना ज़रूरी है। और ये पेस्ट के जगह पर आप कोलगेट वगैरह मत लगाइए, क्योंकि कोलगेट वगैरह से नहीं होता है लेकिन क्या है, उसका लाइफ कमती होता है। ठीक है, तो इधर हीट सिंक लगा देता हूँ मैं। देखिए दोस्तों, मैंने बॉडी को फिटिंग कर दिया है अच्छे से। ठीक है, तो पहले क्या करते हैं, अभी लाइन देते हैं। ये मेरा बैटरी का है, प्लस और माइनस। ठीक है, पॉजिटिव 12 वोल्ट और निगेटिव 12 वोल्ट। तो पहले लाइन दे देते हैं, लाइन देने के बाद दिखाता हूँ आपको। ये मैंने प्लस और माइनस का मैंने कर दिया है कनेक्शन। ठीक है, और मैं ये देखिए स्पीकर का मैंने भी, दो स्पीकर है, दोनों स्पीकर का भी मैंने कनेक्शन कर दिया है। ये एक आया है। ठीक है, और दोनों स्पीकर को भी कनेक्शन कर दिया है। अभी दिखाता हूँ डिस्प्ले लगा के। देख सकते हैं आप, डिस्प्ले ऑन है। ठीक है, अभी यूएसबी को सिलेक्ट करते हैं। इश्क भी कर लिया चांदनी रात में अपनी तारीख ने दिल लगा लिया। देख सकते हैं आप, साउंड अभी पूरा क्लियर है। पहले क्या था, मैंने सिर्फ आपको चेक करके दिखाया कि यहाँ पे जो आईसी रहता है, ये वाला पीछे का वाला ये हीट सिंक होता है। तो हीट सिंक बिना लगा के आपका आईसी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा। तो कुछ ही सेकंड के लिए मैंने आपको दिखाया था। तो ऐसे ये हीट सिंक को छोड़ के आप अगर चलाओगे तो ऐसे आईसी तुरंत ही ख़राब हो जाएगा, और फिर उसका प्रॉब्लम क्या होगा, साउंड क्वालिटी भी ठीक नहीं रहेगा। इसके पहले ऐसा था। ठीक है, तो मैंने हीट सिंक लगाया, पेस्ट भी लगाया, सब कुछ लगा के अभी ये स्पीकर पूरा रेडी है। ठीक है, अभी स्पीकर पूरा रेडी है। स्पीकर रेडी हो जाने के बाद अभी ये आप देख सकते हैं। ठीक है, देखिए ये स्पीकर का साउंड है। ठीक है, और ये वाला एक है, तो मैंने लगा के रखा है। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना। और ये अगर वीडियो कोई फेक दिखाई दे रहा है और अगर आपका काम नहीं होता तो आप चाहो तो अनसब्सक्राइब कर सकते हो हमारे चैनल को। ठीक है, तो ये मैं क्या करता हूँ, मैं कोई भी सब कुछ काम कर रहा है। ठीक है, तो मैं कोई भी फेक वीडियो नहीं बनाता हूँ। ठीक है, आप देख सकते हो। तो यही बहुत सारे कारण होता है ये आईसी के। तो आईसी का बहुत सारा कारण, क्या क्या कारण है पहले आपको देख लेते हैं। कि यहाँ पे जो आपका साउंड अगर क्लियर नहीं होता है तो ये आईसी का प्रॉब्लम है, और साउंड कम है तो यह भी स्पीकर का प्रॉब्लम है। ठीक है, तो आईसी बहुत तरीके से होता है प्रॉब्लम। और फिर अगर आपका डिस्प्ले नहीं आ रहा है तो भी आईसी का प्रॉब्लम होता है। तो आपको पहले इसमें क्या है, यह जो एसएमडी वाला कंपोनेंट है इसको आपको नहीं लगाना है। ठीक है, एसएमडी वाला कंपोनेंट आपको कुछ भी लगाना नहीं है पड़ेगा। और फिर ये एसएमडी वाला ख़राब ही नहीं होता है, बहुत ही कम ख़राब होता है एसएमडी वाला। तो आपका पहले ये कोई भी कार्ड टेप हो उसका बहुत सारे प्रॉब्लम आता है। तो पहले आपको क्या करना है, फ्यूज चेक करना है। फ्यूज चेक करने के बाद आपको आईसी बदल देना है, आईसी चेंज करके देखना है। और कुछ भी काम नहीं है, सिर्फ आईसी चेंज करके आपको देखना है। बहुत कम ही होता है कि आईसी खराब नहीं है, उसका जो एसएमडी वाला कंपोनेंट या माइक्रो मॉस्फेट जो लगा है वो खराब होता है, लेकिन वो सब खराब नहीं होता है। ठीक है,
देख सकते हैं आप। और इधर से हीट सिंक भी आप पकड़ सकते हो, कुछ कुछ भी गर्म नहीं है, ठीक है, आप पकड़ सकते हो। बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है।